हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज आप लोगों के सामने अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ यामाहा PSR i455 डिजिटल कीबोर्ड। ये एक मामूली डिजिटल कीबोर्ड ही नहीं है, इसमें इंडियन म्यूज़िक का बहुत सारा ऑप्शन दिया गया है और इसको आप एज ए मीडी प्लेयर अपना कंप्यूटर से कनेक्ट करके आपके पास जो भी सॉफ्टवेयर है ऑडियो रिकॉर्ड का, जो DAW जिसको हम लोग कहते हैं, उसके साथ कनेक्ट करके आप इसको एज ए मीडी प्लेयर यूज़ कर सकते हैं। DAW मीन्स डिजिटल ऑडियो वर्कस्टेशन। चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। देख सकते हैं इसका दूसरे साइड में यामाहा का ब्रांडिंग PSR i455 लिखा हुआ है और ये पार्सल मुझे रिसीव हुआ है अमेजन से। जैसे मैंने आप लोग को बताया, इसमें इंडियन म्यूज़िक का बहुत सारा ऑप्शन दिया गया है, बहुत सारा म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट का ऑप्शन है, बहुत सारा सॉन्ग ऑप्शन है, जो मैं आपको आगे जाकर बता रहा हूँ। तो अनबॉक्सिंग करने के लिए अभी एक चाकू लिए और चलिए अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। देख सकते हैं अंदर बहुत ही बेहतरीन तरीके से पैक किया हुआ है कीबोर्ड। एंड जो फर्स्ट कंटेंट आप लोग को मैं दिखाने जा रहा हूँ वो है पावर एडेप्टर। ये है यामाहा का पावर एडेप्टर। आप यामाहा का ब्रांडिंग देख सकते हैं। चलिए इसको साइड में रखते हैं। ये आ गया यूज़र मैनुअल और कीबोर्ड का और एक पार्ट। इस पार्ट को आप कीबोर्ड के ऊपर कनेक्ट करके आप अपना म्यूज़िक का जो कॉपी होता है, जो आपके पास टैब होता है, उसको आप कीबोर्ड के ऊपर रख के उसको देख के आप यूज़ कर सकते हैं। और ये आ गया यूज़र मैनुअल। इसके अंदर कीबोर्ड को बेहतरीन तरीके से प्ले करने के लिए सारा ऑप्शन दिया हुआ है। और इसके अंदर और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है मैं आपको बताने जा रहा हूँ, यामाहा का प्रोडक्ट कोड इसमें दिया हुआ है। आपको सिंपली यामाहा का वेबसाइट में जाके अपना कीबोर्ड का जो प्रोडक्ट ID है, जो कोड है, इसको रजिस्ट्रेशन कर लेना है फॉर वारंटी पर्पस। बॉक्स के अंदर और कुछ नहीं, कीबोर्ड निकल चुका है। एंड चलिए इसको जो कवर है इसको फुल्ली हटा देते हैं। ये फाइनली आप लोग के सामने है यामाहा PSR i455। दोस्तों प्लीज़ मेरा चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आगे जाके और बेहतरीन वीडियो आप लोग के पास लेके आऊँगा मैं। देखिए ये कीबोर्ड बहुत ही लाइट वेट है। मैं अपने हाथों से उठा कर आप लोग को दिखा रहा हूँ। इसका फ्रंट लुक, यामाहा का ब्रांडिंग, चलिए इस कीबोर्ड में जो जो एक्स्ट्रा फीचर्स दिया है उसके बारे में बता रहा हूँ। देख सकते हैं भजन है, भांगड़ा है, पंजाबी है, केरला, राजस्थान, डांडिया एंड कवाली। उसके बाद इंस्ट्रूमेंट में हारमोनियम, सारंगी, शहनाई, पुंगी, बांसुरी, सितार, सारद, संतूर, तानपुरा एंड तबला। इतना कुछ इसमें इनबिल्ट है। पावर एडेप्टर इनबिल्ट। इसमें आप देख सकते हैं
USB स्टोरेज जो है आप पेन ड्राइव इसमें कनेक्ट कर सकते हैं। इसमें रियल टाइम कंट्रोल नॉब्स दिया हुआ है। इसमें लार्जर LCD डिस्प्ले दिया हुआ है। उसके बाद 4 रजिस्ट्रेशन मेमोरी भी इसमें दिया हुआ है। चलिए कीबोर्ड का दूसरे तरफ देखते हैं हम लोग। ये आ गया आपका पावर ऑन ऑफ बटन, ये मास्टर वॉल्यूम। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं वॉइस बटन, स्टाइल बटन, सॉन्ग्स बटन, तबला तानपुरा बटन। एंड यहाँ पे सारा 1 से लेकर 0 तक का डायलेक्ट दिया हुआ है। और यहाँ पे तबला तानपुरा स्टाइल, नॉर्मल स्टाइल, वॉइस स्टाइल वगैरह सब दिया हुआ है। और यहाँ पे आपका प्ले पॉज बटन, टेम्पो बटन। एंड ये सिंपल डायलर है। इसमें आप कोई भी कीबोर्ड में कुछ भी आप सेटिंग करने के टाइम इस डायलर को यूज़ कर सकते हैं। इसका कनेक्टिविटी जो है कीबोर्ड का, इसमें है पावर कनेक्टिव एडेप्टर, ये आउटपुट, ऑडियो आउटपुट दोनों है। ये आप पेन ड्राइव कनेक्ट इसमें कर सकते हैं। और USB केबल के थ्रू एज ए मिडी प्लेयर यहाँ पे कनेक्ट करना है। और दोस्तों, अगर आप लोग को ये कीबोर्ड खरीदना है तो मैं अपने डिस्क्रिप्शन में Amazon का लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ। बहुत ही कम दाम में एंड बहुत ही बेहतरीन कीबोर्ड है। इससे आप परफॉर्म कर सकते हैं। इसको आप एज ए बिगिनर यूज़ कर सकते हैं, स्टेज में परफॉर्म कर सकते हैं। और इसको आप एज ए मिडी प्लेयर भी यूज़ कर सकते हो। और एक कीबोर्ड बहुत ही बढ़िया है विथ इंडियन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के जो इसमें फीचर्स दिया गया है। तो चलिए दोस्तों, आप लोग के साथ फिर मिलते हैं कुछ नए अनबॉक्सिंग के साथ। तब तक देखते रहिए और खुश रहिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय।